ये अपना सुप्रो है। ये लाइट सही नहीं आ रहा है। हाँ देखिए, ये अपना DPF एरर नो स्टार्ट। 600 किलोमीटर के बाद गाड़ी बंद हो जाएगा। हम करते हैं इसको पहले स्कैन, देखते हैं कोड क्या क्या है। ये अपना सुप्रो मेसी ट्रक मिनी ट्रक। हाँ वही मिनी ट्रक है। तो इसको देखते हैं पहले। यहाँ अपना सिस्टम कनेक्ट है, अब ऑपरेट करते हैं। ये अपना एरर कोड आ रहा है, ये देखिए एरर कोड। ये धूप की वजह से थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। ये अपना है एरर कोड। ये 800 किलोमीटर आ रहा है अभी। देखिए ये सब करंट में है। इसको हम अभी करेंगे रीसेट पहले। CR1 इसको लेते हैं। फर्स्ट फिलिंग टर्न कह रहा है, टर्न है। ये सक्सेसफुल है। इसको करते हैं रीसेट। ये भी अपना सक्सेसफुल हो रहा है। ये सक्सेसफुल है। फिर इसको रीसेट करेंगे, ये नहीं होगा रीसेट। इसकी कोड बन रही है, नॉट रीसेट फेल। इसको देखते हैं, ये हो गया। अब हम 2 में आते हैं, ऑल करते हैं। ये ऑल दिख रहा है। ये ऑल सक्सेसफुल, ऑल सक्सेसफुल। कैमरा साफ नहीं आ रहा, प्रॉब्लम कर रहा है छाँव में। तो हम यहाँ आएंगे, इसको करेंगे। ये भी सक्सेसफुल है। इसके बाद इसमें जाएंगे, इसमें आएंगे, ये भी सक्सेसफुल। इस केस में 2 4 5 जो ट्रेंडिंग है, अगर इस पर भी ना हो तो फ्लैशिंग करके आप कर सकते हैं। तो क्लियर करना है, ये क्लियर नहीं हो रहा है। इसका हम कुछ टेस्टिंग है वो लेते हैं पहले। यहाँ जाएंगे CR नहीं सॉरी DPF चेक कंडीशन नहीं, ये तो यहाँ आ गया रीजनरेशन जाएंगे। यहाँ जाएंगे, यहाँ उसके बाद यहाँ जाएंगे चेक कंडीशन, उसके बाद यहाँ ओके यस, फिर यस। ये अपना टेस्ट में है ये, लेकिन कंप्लीट होना चाहिए। अभी टेस्टिंग हो रहा है। साफ नहीं आ रहा भाई कैमरा, मतलब धूप की वजह से छाँव आ रहा है। ये भी रूटिंग इज रनिंग में है, टेस्ट हो रहा है। ये अपना सक्सेसफुल हो गया ये टेस्टिंग। ओके सक्सेसफुल है ये टेस्टिंग। दूसरा टेस्टिंग करते हैं।
ऐसे यानी कि 5-6 टेस्टिंग है, जो 5-6 टेस्टिंग आपका ओके हो जाए, अगर वो सारा टेस्टिंग ओके है तब तो ये 100% हो जाएगा। अगर उस पर भी ना हो तो इसको फिर आप रिफ्रेश कर दीजिए, उस पर भी ये हो जाएगा। में कितना ये अपना बड़ा है, काल गया ना, ठीक है आइए। ठीक है आइए ना, अभी भी दिखाएगा, ये यहाँ से दिखेगा, ये मेरा थोड़ा हाँ आ रहा, देखिए दिख रहा है ना। ये भी अपना टेस्टिंग सक्सेसफुल है। ऐसे कई टेस्टिंग है जो सबको करना है, वीडियो लंबा हो जाएगा। जब ये सक्सेस हो जाएगा तो आपको मैं बता दूंगा कि कैसे कैसे करना है, ठीक ना।